Hello students, I have already told the whole sentence connectors and now I am giving you some exercise to solve it. आप यहाँ देखना है किस प्रकार जो है अपने कॉमन सेंस का इस्तेमाल करना है सेंटेंस कनेक्टर को जो है ये बोर्ड एग्जाम में रहता है, इसको ध्यान से सुनना है। कहता है डोंट गेट ऑफ द ट्रेन डैश इट स्टॉप। तो ये जो बता रहा है वो क्या कर रहा है, वो टाइम इंडिकेट कर रहा है। अब वो टाइम जो इंडिकेट कर रहा है हमको देखना है ये सीज कर रहा है या किल कर रहा है। अब दोनों में से जज करना है कि टाइम को कौन बताता है वो। तो ये सारी चीज वीडियो देखने के बाद पता चल जाएगा वो, तो दोनों में से एक को यहाँ भरना है। नेक्स्ट है लीव इट ऑन द टेबल डैश इट इज। तो यहाँ जो बता रहा है वो जो एग्जाम्पल के तौर पर दिया जा रहा है वो जैसे तैसे दिया जा रहा है वो। तो एग्जाम्पल के रूप में इस्तेमाल कौन होता है, किल होता है या एज होता है, जिसका इस्तेमाल होता है उसको यहाँ भरना है वो। नेक्स्ट है वेयर हैव यू बीन डैश आई लास्ट सॉ इट। तो यहाँ ड्यूरेशन बताया जा रहा है, उस ड्यूरेशन के लिए क्या आता है, वो वेयर का प्रयोग किया जाता है या सिंह किया जाता है, जिसका ये प्रयोग किया जाता है उसको यहाँ भरना है। नेक्स्ट है कि प्लांट्स ब्रेथ डैश एनिमल्स डू। तो यहाँ भी जो बताया जा रहा है वो एग्जाम्पल के तौर पर बताया जा रहा है। तो एग्जाम्पल को मॉडिफाई कौन करता है, वो ये जस्ट बिकॉज करता है या एज कर रहा है, तो जो करता है उसको यहाँ डालना है। नेक्स्ट है ही कैन नॉट प्ले क्रिकेट डैश आई कैन। तो ये जो बता रहा है क्या बता रहा है, वो ड्यूरेशन बता रहा है। यहाँ क्योंकि हम बता रहे इधर भी कैन नॉट है इधर भी कैन नॉट है। तो बताया हमने जिसने हम वीडियो में कि इधर दोनों साइड जो सेम रहता है तो उसके लिए किसका प्रयोग किया था। तो यहाँ व्हाइल है और एज है, जिसका भी चॉइस करना है उसको वीडियो देखने के बाद करेंगे। फिर कर रहा है कि पीपुल बिकेम एंग्री। तो पीपुल बिकेम एंग्री, ये एंग्री हो रहा है यानी सोक्राट स्पोक द ट्रूथ। तो ये रीजन बता रहा है, वो रीजन क्या है वो कि यहाँ जस्ट बिकॉज है और एज है। तो ये जस्ट बिकॉज और एज दोनों ही रीजन बता रहा है। अब यहाँ देखना होगा दोनों में आपको क्या करना होगा कि सोक्राट स्पोक द ट्रूथ। तो वो सच्चाई को बयान किया, वो सच्चाई को बयान करने के लिए लोग जो खफा हो गए। तो यानी वो ये तो सही चीज था, वो उतना बड़ा गलती नहीं हुआ। तो थोड़ी सी माइनर मिस्टेक की जो किसका इस्तेमाल किया जाता है उसका दोनों में से जो कर रहा है वो मॉडिफाई करता है उसको इस्तेमाल करना है। फिर कर रहा है डोंट लीव द प्लेस डैश आई रिटर्न। तो यहाँ भी क्या बता रहा है वो, ये समय बता रहा है वो। तो समय का बोध कौन करता है वो, अंटिल करता है या व्हाइल करता है। जो समय का बोध करता है उसको यहाँ करना है वो। आई एम श्योर, ये श्योर जो है वो हमेशा जो है वो दैट लेता है, इसको याद रखना है, ये दैट लेता है, इसलिए वो सही रहेगा, उसमें रूल्स नहीं आता है। कहता है नो सॉन्ग इज स्वीटर डैश आवर नेशनल एंथम। अब यहाँ तो देख रहे हैं कि स्वीटर भी है वो, यानी ये कौन से कंपैरेटिव डिग्री में। तो कंपैरेटिव डिग्री का क्या इस्तेमाल करता है वो, एज होता है या देन होता है। तो उसको यहाँ कर देना है वो गॉड मेड द अर्थ डैश मैन मेड द टाउन। तो ये जो क्या कर रहा है फिर से में जो हो जा रहा है वो बस पल को बताया इधर इंडियन है इधर इंडियन है, दोनों साइड जो फ्रेंड आ रहा है दोनों साइड का जो कंपैरिजन बताया गया था उसे किससे बताया गया था, वो सीन्स में या व्हाइल में। तो जिसको बताया गया तो उसको यहाँ इस्तेमाल करना है। नेक्स्ट है द चाइल्ड इज क्राइंग डैश ही हंग्री। तो बच्चा रो रहा है, भूखा है। तो क्या बता रहा है, वो कारण बता रहा है। तो कारण का बोध कौन करवाता है, वो बिकॉज करवाता है या व्हाइल कराता है। तो जो कारण का बोध करवाता है उसको यहाँ डाल देना है वो। ए वीक हैज गॉन डैश द स्कूल क्लोज। तो यहाँ जो है वो व्हेन का अर्थ में इस्तेमाल किया गया है। व्हेन का अर्थ में जो है वो जब से तब से क्या अर्थ किया जाता है। तो उसका जो बोध कौन करवाता है, वो सीन्स कराता है या टेल। तो दोनों में से जो उसका बोध करवाता है उसको यहाँ डाल देना है। नेक्स्ट है स्ट्राइक द आयरन डैश इट इज हॉट। तो ये ड्यूरेशन बताती है, द्रव्यमान बताता है। तो ड्यूरेशन और द्रव्यमान जो है वो कौन होता है, वो एज या व्हाइल। दोनों में से जो उसको मॉडिफाई करता है उस वर्ड को यहाँ डाल देना है। शी इज नॉट सो ऑल डैश शी लुक्स डैश। यहाँ एज हुआ है तो ये जो फॉर्म है, ये जो फॉर्म है वो क्वालिटी डिग्री का फॉर्म होता है। तो सो या एज डैश एज, तो वही चीज होगा सो डैश एज, यानी यहाँ एज जो है वो क्वालिटी फॉर्म है, इसलिए उसको ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट है वेट डैश द ट्रेन स्टॉप्स। तो यहाँ भी क्या बता रहा है, वो टाइम बता रहा है। टाइम बता रहा है तो टाइम को वेट कौन करता है, वो अंटिल या एज। ऐसे वेट में पढ़ा टिल या अंटिल का ही प्रयोग करता है। इस प्रकार ये 15 एक्सरसाइज है और इस 15 एक्सरसाइज को आपको बना करके अपने सब्जेक्ट टीचर को चाहिए वो मोबाइल पे व्हाट्सएप में भेज देना है। और सब्सक्राइब भी करना है और लाइक करना है और उसके जो कमेंट्स होता है उस कमेंट्स में अपना सेक्शन का रोल लिख देना है, सेक्शन और रोल लिख देना है। थैंक यू वेरी मच।